أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين صدق الله العظيم محترم حضرات سامعین کرام حاضرین مسجد عزیزوں اور بزرگوں اور باوقار ماؤں اور بہنوں یہ قرآن مقدس کی سورہ فاتحہ کی پاکیزہ نورانی مبارک باعظمت مطہر آیتیں ہیں دعا کیجئے رب العزت والجلال ان مقدس آیات کی روشنی میں صحیح اور سچی بات عرض کرنے کی توفیق نصیب فرمائے اور ہم سب کو عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے قرآن کریم کی عظیم الشان سورت 7 آیتوں پر مشتمل ہے اور ان 7 آیتوں میں پہلی 3 آیتوں میں اللہ تعالیٰ کی حمد ہے، اللہ تعالیٰ کی ثنا ہے، اللہ کی تعریف ہے، اور آخر کی 3 آیتوں میں اللہ تعالیٰ سے دعا ہے، درخواست ہے، گزارش ہے، وہ مضمون ہے دعا کا جو خود حق تعالیٰ شانہ نے اپنے بندوں کو سکھایا ہے۔ درمیان کی جو آیت ہے اس آیت میں اللہ کی تعریف بھی ہے اور ساتھ ساتھ دعا کا مضمون بھی ہے۔ یہ سورت پاک نماز میں اس کی تلاوت لازم ہے۔ حق تعالی شانہ نے قرآن پاک کی اس سورت میں اپنے بندوں کو دعا کرنے کا سلیقہ، ادب اور طریقہ سکھایا اور فرمایا کہ جب اللہ تعالیٰ کے سامنے کھڑے ہونا اور اللہ تعالیٰ سے مانگنا تو سب سے پہلے اللہ کی تعریف کرنا، اللہ کی حمد بیان کرنا، مگر اللہ تعالیٰ کی تعریف کرنا یہ بندے کی اوقات ہی نہیں ہے، بندے کے بس ہی میں نہیں ہے کہ اللہ تعالیٰ کی تعریف کر سکے، اس لیے کہ اللہ تعالیٰ کے بندوں میں سب سے بڑے بندے جو سب سے زیادہ اللہ کی تعریف کرنے والے ہیں جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، آپ کا نام ہی اللہ تعالیٰ کی تعریف پر دلالت کرتا ہے، اس لیے کہ محمد کے معنی ہیں خوب تعریف کرنے والا، یا ایسی ہستی جس کی خوب تعریف کی جائے۔ تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے سب سے زیادہ اللہ تعالیٰ کی تعریف کی ہے اور تعریف کرنے کا اپنی امت کو حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے طریقہ بتایا ہے، اور حضور پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کا نام نامی محمد ہے، اور آپ کی جو امت ہے اس امت کا لقب ہے حمادون۔ حمادون کے معنی اللہ کی تعریف کرنے والے لوگ۔ حضور انور صلی اللہ علیہ وسلم کو قیامت کے روز جو مقام اللہ عطا فرمائے گا، جو کسی نبی کو حاصل نہیں ہوگا، جو سب سے اونچا اور سب سے بلند و بالا مقام ہے، اس کا نام ہے مقام محمود۔ محمود جس کی تعریف کی جائے، مقام محمود، وہاں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم وہاں بھی اللہ کی تعریف کریں گے۔ تو ساری زندگی آپ نے تعریف کی اور امت کو بھی سکھائی، اور قیامت کے روز بھی آپ تعریف کریں گے، مگر آپ نے یہ فرمایا
कि ऐ अल्लाह मैं आपकी तारीफ का हक अदा कर नहीं सकता, ला उहसी सनान अलैक मैं तेरी तारीफ नहीं कर सकता, अंत कमा असनई ताला नफसिक आप तो वैसे हैं जैसी खुद आपने तारीफ फरमाई। तो जो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो सबसे बड़े अल्लाह ताला की तारीफ करने वाले हैं, जब वो आजिज़ी का एतराफ़ और इकरार कर रहे हैं तो जाहिर बात है कौन है जो ये हक़ को अदा कर सके। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क़यामत के रोज़ अल्लाह ताला की तारीफ करेंगे और ऐसी तारीफ़ करेंगे उससे पहले उन कलिमात के साथ किसी ने अल्लाह की तारीफ की ही नहीं, और ख़ुद नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी उन कलिमात के साथ कभी अल्लाह की तारीफ नहीं की होगी। वो नए कलिमात जिनसे अल्लाह की आप तारीफ़ करेंगे और वो कलिमात अल्लाह ताला की तरफ से सिखाए जाएंगे आपको, उन कलिमात के साथ आप तारीफ़ करेंगे। तो इसलिए अल्लाह ताला की तारीफ़ ये बंदे के बस में नहीं है कि अल्लाह की तारीफ़ कर सके, इसीलिए अल्लाह ताला ने अपने बंदों को तारीफ़ करने का हुक्म नहीं दिया कि तारीफ़ करो। क़ुरान में यह हुक्म आई नहीं अल्लाह की तारीफ़ करो, क्यों नहीं है? इसलिए कि बंदे के बस में नहीं है अल्लाह की तारीफ़ करना, और जो चीज़ बंदों के बस में न हो अल्लाह ताला ने बंदों को उसका पाबंद नहीं बनाया। ला युकल्लिफुल्लाहु नफ्सन इल्ला वुसअहा, अल्लाह बंदे को उसी चीज़ का हुक्म देता है जिसकी करने की बंदे में ताकत हो, और हम्द करने की अल्लाह की हम्द सना बयान करने की उसका हक अदा करने की बंदों में ताकत है ही नहीं। इसलिए ये नहीं फरमाया कि अल्लाह की तारीफ़ करो, बल्कि अल्लाह ताला ने तारीफ़ करने के लिए खुद कलिमात सिखा दिए का ये कह लिया करो। तो कौन सा कलमा सिखाया? अल्हम्दुलिल्लाह। अल्हम्दुलिल्लाह के माने सारी ज़िंदगी हम लोग तारीफ़ करते फिर भी ना कर पाते जो अल्हम्दुलिल्लाह कहने में है। अल्हम्दुलिल्लाह के माने क्या हैं? तमाम तारीफ़ें अल्लाह ही के लिए हैं। तमाम तारीफ़ों का मतलब जितनी तारीफ़ें दुनिया में की गई अंबिया की ज़बान से, सहाबा की ज़बान से, औलिया अल्लाह की ज़बान से, उलमा और सुलहा और अतकिया और अल्लाह के बंदों की ज़बान से, या फ़रिश्तों की ज़बान से जो की गई, ये जो की जा रही हैं, ये जो क़यामत तक की जाएंगी, ये तमाम की तमाम तारीफ़ें अल्लाह ही के लिए हैं। ये दुनिया में जिसकी भी तारीफ़ की जाए, ये की गई या की जा रही है, वो उसकी तारीफ़ नहीं है, हकीकत में वो अल्लाह ही की तारीफ़ है। इसलिए कि किसी की भी तारीफ अगर की जाए तो उसके अंदर जो कमाल है, जो खूबी है, जो सिफत है, वो उसकी ज़ाती नहीं है बल्कि अल्लाह की अता की हुई है। जो नेमत है वो अल्लाह ने दी है, और अगर किसी के ज़रिए से हमें नेमत मिली है तो वो नेमत भी अल्लाह की पैदा की हुई है और अल्लाह की दिलवाई हुई है। कोई इंसान किसी इंसान को क्या देता है? आदमी एक बहाना है, खुदा देता है। तो तमाम तारीफ़ों के लायक अल्लाह, अल्लाह ने ऐसा कलमा सिखाया है, इससे ज़्यादा अल्लाह ताला की तारीफ़ बंदा कर ही नहीं सकता। ये भी अल्लाह का करम है कि अल्लाह ताला ने खुद ही सिखा दिया कि तुम ये कह देना, तुम ये कह देना तो हम तुम्हारी तारीफ़ कबूल कर लेंगे। सबसे पहला अल्हम्दुलिल्लाह का कलमा अल्लाह ताला ने सबसे पहले इंसान और सबसे पहले नबी हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को सिखाया था, और उनकी ज़बान से जो सबसे पहले कलमा अदा हुआ वो अल्हम्दुलिल्लाह ही था। आदम अलैहिस्सलाम सबसे पहले इंसान भी हैं और सबसे पहले नबी भी हैं। हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को जब अल्लाह ने पैदा किया तो आदम अलैहिस्सलाम के पुतले में जब अल्लाह ने रूह डाली
और जब रूह पहुंची तो उनको छींक आई आदम अलैहिस्सलाम को, तो अल्लाह ताला ने फरमाया कि कहो अल्हम्दुलिल्लाह। तो सबसे पहले ये कलमा हजरत आदम अलैहिस्सलाम ने कहा, और इस कलमे से पहले उन्होंने कुछ नहीं कहा, और अगर ये कहा भी तो कैसे कहा, अल्लाह ने उनको सिखाया तो उन्होंने कहा। तो अल्लाह तबारक व ताला का कितना करम है कि उसने तारीफ कबूल कर ली, और ये भी किया कि खुद ही सिखा भी दिया कि ऐसे तारीफ करो। ये अल्लाह का इनाम पर इनाम है, एहसान पर एहसान है। कुरान में अल्लाह ताला कहता है फतलक्का आदम मिन रब्बिही बिकलिमातिन, आदम अलैहिस्सलाम ने सीख लिए अल्लाह ताला से कुछ कलमे, जब उनको जरूरत पड़ी काहे की तौबा करने की, अल्लाह ताला के सामने निदामत का, शर्मिंदगी का इजहार करने की कि ये दरख्त मना किया था खाने को, हमने खा लिया, शर्मिंदा हैं, तौबा करना चाहते हैं, मगर तौबा करे कैसे, किस तरह फरियाद करते हैं बता दो कायदा। अय असीराने कफस में, नौ गिरफ्तारों में हूं। कफस में जो लोग पिंजरे में बंद हैं वो पूछ रहे हैं कि किस तरह फरियाद करते हैं, किस तरह दुआ की या दरख्वास्त की जाती, हमें तो आता नहीं, हम तो नए नए हैं। आदम अलैहिस्सलाम पहले इंसान है, कसूर उनसे हो गया, अब उसके बाद अल्लाह ताला से माफी मांगना चाहते, नादिम है, शर्मिंदा हैं, माफी मांगने का भी तो सलीका नहीं आता। अल्लाह तबारक व ताला ही ने उनको कलिमात सिखाया, कुरान कह रहा है फतलक्का आदम मिन रब्बिही बिकलिमात, आदम अलैहिस्सलाम ने अल्लाह ताला से कुछ कलिमात सीख लिए, अल्लाह ने उनको सिखाए, और क्या कहा, वो कलिमात क्या है, रब्बना ज़लमना अनफुसना वइल्लम तग़फिर लना वतरहमना लनकूनन्न मिनल खासिरीन, ऐ हमारे पालने वाले, हमने अपने ऊपर जुल्म किया है, यानी हमने अपना कसूर, कसूरवार हम हैं। जन्नत से जो हमें उतारा जा रहा है और जन्नत की नेमतों से जो हम महरूम हो रहे हैं, इसमें जुल्म नहीं है आपका, कसूर हमारा, हमने अपना नुकसान किया। रब्बना ज़लमना अनफुसना वइल्लम तग़फिर लना, और अगर आप हमें माफ नहीं करेंगे, वइल्लम तग़फिर लना, अगर आप हमें नहीं बख्शेंगे, वतरहमना, और अगर आपने रहम नहीं फरमाया, लनकूनन्न मिनल खासिरीन, तुम बड़े घाटे में, बड़े नुकसान में मुब्तला हो जाएंगे। ये कलिमात आदम अलैहिस्सलाम ने कहे, अल्लाह ने तौबा कबूल फरमाई, लेकिन ये कलिमात तौबा कबूल करने से पहले अल्लाह ही ने उनको सिखाए कि यूं कहो हमसे, ये एहसान पर एहसान है या नहीं, तौबा भी कबूल करना है और तौबा का तरीका भी नहीं आता, तौबा का तरीका भी सिखाया जा रहा है, वो कलिमात भी सिखाए जा रहे हैं। तो अल्लाह तबारक व ताला ने सबसे पहले ये कलमा आदम अलैहिस्सलाम को सिखाया अल्हम्दुलिल्लाह, उसके बाद फिर क्या कहा, यरहमुकल्लाह, जब उन्होंने कहा अल्हम्दुलिल्लाह तो क्या कहा, यरहमुकल्लाह, अल्लाह तुम्हारे ऊपर रहम करे। फिर ये क्या हुआ, ये सुन्नत बन गया किसके लिए, तमाम औलाद आदम के लिए, जब कभी छींक आए तो छींकने वाला क्या कहे, अल्हम्दुलिल्लाह। और अल्हम्दुलिल्लाह कहा जाता है नेमत के मिलने पर, तो छींक जब आई तो कौन सी नेमत मिली, कहा आपने गौर ही नहीं किया, छींक आने पे तुम्हारी जान भी जा सकती थी, छींक आई तो आने के जरिए से क्या हुआ, तुम्हारा दिमाग हल्का हो गया, होता है हल्का नहीं होता, दिमाग का हल्का हो जाना, ये क्या, ये अल्लाह की नेमत है, और जब नेमत मिले तो क्या कहोगे, अल्हम्दुलिल्लाह। अल्हम्दुलिल्लाह क्या है, कलमाए नेमत, तो अल्हम्दुलिल्लाह कहा, और क्या कहा, जब छींकने वाले को छींक आए तो कहे अल्हम्दुलिल्लाह, और जो सुने वो उसका जवाब दे, और क्या जवाब दे, जो अल्लाह ने सिखाया, अल्हम्दुलिल्लाह कहना भी सिखाया और उसका जवाब भी सिखाया, अल्हम्दुलिल्लाह कहे, इसमें कानूनी ना करे, कानूनी का मतलब
चलो अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह की तारीफ है, थोड़ा सा एक कलमा और बढ़ा दें अल्लाह की तारीफ में या कुछ और इजाफा कर दें। अगर वो ऐसा करेगा तो क्या है फिर बजाय सवाब के वो क्या होगा, गुनहगार होगा। हजरत अब्दुल्ला इब्न उमर रजी अल्लाह तआला अन्हु फारूक आदम रजी अल्लाह अन्हु के साहिबजादे हैं, बहुत जलील कदर सहाबी है। उनके सामने एक आदमी को छींक आई, उसने कहा अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह, तमाम तारीफ अल्लाह के लिए और दुरूद व सलाम नाजिल हो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर। तो वो खफा हो गए, कहे ये क्या कर रहे हैं आप, आजकल का कोई आदमी है तो कहे आप दरूद पढ़ने से मना कर रहे हैं, बताइए आप दरूद शरीफ पे खफा हो रहे, आप सलाम पढ़ने पे खफा कर रहे, आप सलाम पढ़ने की मुखालिफत कर रहे हैं। हजरत अब्दुल्लाह इब्न उमर ने कहा कि जी नहीं, दुरूद और सलाम तो मैं भी पढ़ता हूं मगर दुरूद सलाम पढ़ने की जगहें हैं, जहां पे जो जगह है उसको वहीं पे रखो। छींक आने के बाद हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दुरूद पढ़ने की तालीम नहीं दी है, यह बेवक्त की शहनाई होगी, यह बेवक्त की शहनाई अंत शहनाई, खुशी में लोग बजाते हैं, पता चला किसी का इंतकाल हो गया आप शहनाई बजा रहे हैं। हर चीज मौके पे अच्छी लगती है ना, तो जब छींक आए तो क्या कहे अल्हम्दुलिल्लाह अला कुल्ली हाल, और सुनने वाला क्या कहे यरहमुकल्लाह। अगर कोई आदमी इसका मामूल बना ले तो उसके कान में कभी दर्द नहीं होगा। एक ही कलमे का कितना जबरदस्त फायदा है, अल्हम्दुलिल्लाह अला कुल्ली हाल, हर हाल में अल्लाह की तारीफ, और उसके बाद यह कलमा कहना सुन्नत है, फर्ज नहीं है, वाजिब नहीं है। अल्हम्दुलिल्लाह कह लिया छींक आने के बाद, सुन्नत है, और एक एक सुन्नत में भी बड़ा पावर है, आदमी उसको मामूली समझ के ना छोड़ दे। अल्हम्दुलिल्लाह सुन्नत, लेकिन जो आदमी सुने छींकने वाले को उसने अल्हम्दुलिल्लाह कहा तो उसके जिम्मे वाजिब है कि वो जवाब में कहे यरहमुकल्लाह। इस पे अल्हम्दुलिल्लाह कहना वाजिब नहीं है, लेकिन सुनने वाले को जवाब में जवाब देना वाजिब है। इसको कहते तशमीतुल आतिस, तशमीत जवाब देना, आतिस छींकने वाला, छींकने वाले को जवाब देना। एक मुसलमान के जो दूसरे मुसलमान पर छह हक हैं उन हकूक में से एक हक क्या है, तशमीतुल आतिस, छींकने वाले को छींकने पर जवाब देना। क्या जवाब देगा, अरे क्या जवाब देगा, यरहमुकल्लाह। कितने लोग हैं जिनको याद ही नहीं, याद ही नहीं, और कितने लोग हैं जो छींकते हैं और उसके बाद जो है वो सुनते भी हैं और यरहमुकल्लाह नहीं कहते। तो एक वाजिब उन्होंने छोड़ दिया, वाजिब का मतलब फर्ज, और जो फर्ज और वाजिब को छोड़ दे वो क्या है, क्या है, वो गुनहगार है। जैसे वित्र की नमाज उसने नहीं पढ़ी तो क्या है, वित्र की नमाज ना पढ़ने वाला मुजरिम है। ईद की नमाज वाजिब है, ईद की नमाज ना पढ़े तो लोग बहुत ताने देंगे, मियां देखा कितना बदनसीब है, ईद तक की नहीं पढ़ी इसने, है हालांकि ईद की नमाज वाजिब है और जोहर की नमाज फर्ज है। ईद की नमाज हर एक पर नहीं है, औरतों पे नहीं है, बच्चों और मुसाफिरों पे नहीं, गुलामों पर नहीं, कैदियों पर नहीं, माजूरों पर नहीं, लेकिन जोहर की नमाज तो हर एक के ऊपर है। तो जोहर की नमाज ज्यादा अहम हुई या ईद की नमाज ज्यादा अहम हुई, जोहर की नमाज ज्यादा अहम, लेकिन अगर जोहर ना पढ़े तो इतना बुरा नहीं लगेगा, ना कोई ताना देगा मियां जोहर नहीं पढ़ी इन्होंने, देखा ये जोहर नहीं पढ़ी इन्होंने, कोई नहीं कुछ के। और अगर ईद की ना पढ़े तो लोग ताना, मियां ईद तक नहीं पढ़ी इस शख्स ने, ऐसा आदमी है बताइए,
देखा आपने, ये ईद भी नहीं पढ़ी इन्होंने और बकरीद की नमाज भी नहीं पढ़ी इन्होंने, ये उन लोगों में से अजाब को जलील किया जा रहा है। हालांकि जोर की नमाज, असर की नमाज, मगरिब की नमाज और फजर की नमाज, ये क्या है, ये सब फर्ज है, ये किसी हाल में माफ नहीं, किसी के जिम्मे माफ नहीं। उसके ऊपर ताना नहीं दिया जा रहा है, उसको ज्यादा अहम समझा गया। तो जैसे कोई ईद की नमाज छोड़ दे, उसने वाजिब छोड़ दिया, वितर नहीं पढ़ा, वाजिब छोड़ दिया, ऐसे किसी ने छींक आई, उसने कहा अल्हम्दुलिल्लाह, तो आपने जवाब में यह नहीं कहा यरहमुकल्लाह, तो आपने वाजिब को छोड़ दिया। और शरीयत कितनी खूबसूरत है, ये देखिए, पहले एक आदमी को छींक आई और मजमा है मैं 50 आदमी बैठे हूँ, एक आदमी ने कह दिया यरहमुकल्लाह, सबकी तरफ से जवाब हो गया। और अगर किसी ने कहा नहीं कहा तो सबके ऊपर अलग अलग गुनाह होगा। है कितनी खूबसूरत और कितनी आसान। जैसे सलाम करना सुन्नत है और जवाब देना वाजिब है, ऐसे अल्हम्दुलिल्लाह छींक आने के बाद कहना सुन्नत है और जवाब देना वाजिब है, यरहमुकल्लाह। तो जब उसने कहा यरहमुकल्लाह, तो आपने उसकी कोई अहमियत नहीं समझी, आपने कोई अहमियत नहीं समझी। और हालांकि उसने आपको बहुत बड़ी चीज दी है, उसने आपको बहुत बड़ी चीज दी है, इसलिए कि उसने क्या किया है, आपको दुआ दी है। और दुआ भी क्या दी, यरहमुकल्लाह, अल्लाह आपके हाल पर रहम फरमाए, ये दुआ दी है। जब दुआ दी है तो फिर क्या करेंगे आप, ठीक है आपने दुआ दी होगी, नहीं, दुआ दी है, हदिया दिया है उसने, गिफ्ट दिया है उसने, उसने एहसान किया है आपके साथ, तो ये एहसान फरामोशी होगी जो आपके साथ एहसान करे और आप उसको खाली तरखा दे आप। इसलिए जब उसने आपको दुआ दी है तो आपका फर्ज क्या है, उसका जवाब दीजिए। उसने हदिया दिया, आप भी हदिया दिए, उसने तोहफा दिया तो आप भी तोहफा दीजिए। उसने क्या तोहफा दिया, का दुआ दी है, और दुआ मामूली तोहफा नहीं है, दुआ मामूली तोहफा नहीं, बहुत बड़ा तोहफा है। लोग समझते हैं कि हरम से जब वापस आए लोग और थोड़ा जमजम अगर उन्होंने दे दिया तो साहब बड़ा एहसान किया इन्होंने, ये कि जमजम दे दिया इन्होंने। और अगर उस गरीब ने जाकर के वहां दुआ कर दी आपके लिए, उसकी कोई अहमियत नहीं, जमजम से बड़ा तोहफा है दुआ। जाहिराने काबा से इकबाल ये पूछे कोई, क्या हरम का तोहफा जमजम के सिवा कुछ भी नहीं। जाहिराने काबा, काबे की जो जियारत करने वाले हैं, उनसे इकबाल ये कोई सवाल करे, क्या हरम का तोहफा खाली जमजम है और कोई तोहफा नहीं है, इससे बड़ा तोहफा है। और इससे बड़ा तोहफा क्या है, दुआ है। खुद नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने सैयदना हजरत फारूक आदम रजी अल्लाह ताला अन्हु से जब उन्होंने कहा अल्लाह के रसूल हम उमरा करने जा रहे हैं, इजाजत है, ये सहाबा हैं, उमरा भी करने भी जा रहे हैं, तो बता के जा रहे हैं, चुपके से नहीं जा रहे हैं, इजाजत लेके हुजूर से जा रहे हैं। आपने इजाजत दी और इजाजत के साथ जो आपने फरमाया वो बड़ी अजीब बात फरमाई। आपने फरमाया या आखी शिबना भी दुआई कल खैर ला तंसाना भी दुआई कल खैर, मेरे भाई मुझे अपनी अच्छी दुआओं में भूल ना जाना। ये कौन कह रहा है, आपने ये नहीं फरमाया उमर जमजम लेते आना, मक्के जा रहे हो जमजम लेते आना वहां, आप क्या कह रहे हैं, लोग क्या कहते हैं कि ये हज करने जा रहा है तो उसको एक लंबी लिस्ट समा देते हैं, मियाँ ये ले आना, ये चीज़ वहाँ बड़ी अच्छी होती है, ये ले आना, ये चीज़ बड़ी अच्छी होती है, ये चीज़ ले आना, ये बहुत अच्छी होती है। हज़रत मौलाना अब्दुल अलीम साहब फारूकी दामत बरकातुहुम से मैं मिला, इस मुबारक सफ़र पर मुझे रवाना होना था। कहने लगे दो नसीहतें याद रखो, दो नसीहतें,
इस सफर पर जब जाने के लिए दो नसीहतें, एक किसी आदमी की फरमाइश पूरी न करना, ये लेते आना और वो लेते आना और ये लेते आना और वो लेते आना, कुछ नहीं, साफ, ये तो सब बाजार में मिलता ही रहता है, हम वहां इसलिए जा रहे हैं, वहां वो चीज लेने जा रहे हैं जो कहीं नहीं मिलती, वहां तवाफ करने जा रहे हैं, अल्लाह के दरबार में दुआ करने जा रहे हैं, तो कहीं ये सब कुछ नहीं। दूसरी चीज, किसी को साथी ना बनाना इस सफर में, और दोनों बड़ी कीमती नसीहतें। फरमाया कि अगर मैं होता साथ में तो कुछ और ही बात होती, लेकिन किसी को ना बनाना साथी। साथी ना बनाने में क्या खिदमत, क्या क्या राज है? कर राज इसमें यह है, अगर तुमने साथी बनाया तो उससे आपने कहा अपने साथी से, भाई इस वक्त हमारा तवाफ करने का जी, उसने कहा इस वक्त नहीं शाम में चलेंगे, इस वक्त नहीं शाम में चलेंगे, उसकी वजह से आपका तवाफ टल गया। हम चाहते दो रकात नमाज पढ़ लें, उनको तो मुझे भूख लग रही है, जरा जल्दी चलिए फिर पढ़िएगा, क्या है उसकी वजह से नुकसान? आप आजाद रहे जब जी चाहे हरम में, जितनी चाहे नमाज पढ़े, जितने चाहे कुरान पाक की तिलावत करें, जितने चाहे आप तवाफ करें। तो जाहिराने काबा से इकबाल ये पूछे कोई, क्या हरम का तोहफा जमजम के सिवा कुछ भी नहीं? अल्लाह के नबी ने बताया सबसे बड़ा तोहफा क्या है, हजरत उमर से फरमाया मेरे भाई अपनी अच्छी दुआओं में मुझे याद रखना। इसमें कई बातें हैं, एक तो ये पता चला कि सबसे अफजल हुजूर अनवर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आपसे अफजल खुदा के खुदाई में कोई नहीं, और फिर भी आप दुआ के लिए कह रहे हैं। मालूम यह हुआ हर आदमी को दुआ की जरूरत है और हर आदमी को दूसरे से दुआ की दरख्वास्त करना चाहिए, रस्मी तौर पर नहीं, दुआ का दिल से कहना चाहिए हर आदमी से, किसी को मामूली न समझिए, क्या मालूम किसकी दुआ लग जाए। इसलिए कि ये सब जो जौहरी लोग हैं वही जानते हैं, हीरे की कदर वही जानते हैं। हजरत मारूफ करखी जा रहे थे और रोजे से थे, नफली रोजा था, एक आदमी शरबत बेच रहा था, जो मुझसे शरबत खरीद ले अल्लाह उसके हाल पर रहम फरमाए। तो कहने मुझे दे दो, शरबत खरीदा और पी लिया उसको, और मुरीदीन साथ में, ये क्या किया आपने, आप तो रोजे से थे। कहा रोजे की कदा हो जाएगी, इसकी जो दुआ है क्या मालूम मुझे कहां से कहां तक पहुंचा दे, फिर नहीं मिलेगी। ये दुआ की अहमियत ये है। और हम लोग कल, उन्होंने पैसा ऐसा तो कुछ नहीं दिया, बस दुआ दी, माँ बाप ने जायदाद ऐसा कुछ नहीं दी, गरीब आदमी थे दुआ दी है। ये दुआ क्या चीज है, बहुत बड़ी चीज है। अल्लाह के नबी कह रहे हैं दुआ के लिए, उम्मत को सिखा रहे हैं, जब कोई जाए मुबारक सफर पर आपको मालूम हो जाए तो उसको सामान लाने की लिस्ट न थमाना, सबसे कीमती चीज की दरख्वास्त करना, और सबसे कीमती चीज क्या है, दुआ। और अगर मौलाना साहब जा रहे हो उनसे कहना, और अगर तुम्हारा मुलाजिम जा रहा हो, तुम्हारा नौकर और चपरासी जा रहा हो, मगर ये देखो जा कहाँ रहा है, उससे भी दुआ के लिए कह देना। दो बातें, तीसरी बात क्या मालूम हुई, हजरत उमर से आपने यह कहा उमर दुआ कर देना, मुझे दुआ में याद रखना, भूल ना जाना, ये नहीं कहा। या अखी मेरे भाई अपनी दुआओं में मुझे याद रखना, शरीक रखना। ये या अखी मेरे भाई, ये जुमला क्या बता रहा है, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हजरत उमर से कितनी मोहब्बत थी, या अखी मेरे भाई। और ये जालिम अल्लाह के नबी की मोहब्बत की भी कदर नहीं करते, हजरत उमर को बुरा भला कहते। जिसको अल्लाह चाहे, जिसको अल्लाह का रसूल चाहे, तुम्हारे ना चाहने से क्या होता है, कहां मरते हैं, कहां बिकते हैं आप,
चाहिए, अच्छों को जितना चाहिए, ये अगर चाहे तो फिर क्या चाहिए। अल्लाह चाह रहा है, अल्लाह के नबी चाह रहे हैं, और हजरत फारूक आजम ऐसे अल्लाह के नबी के महबूब हैं कि दूसरे नंबर पर उन्हीं का मकाम। पूछा, हुजूर आप सबसे ज्यादा किसको चाहते हैं? तो फरमाया आयशा को। कहा मर्दों में पूछ रहे हैं? कहा आयशा के बाप को। कहा फिर? कहा फिर उमर को चाहते। अल्लाह के रसूल चाह रहा है, अल्लाह चाह रहा है। तो गर्ज़े की दुआ कितना कीमती तोहफा है। ये इस्लाम है, इस्लाम कैसा मोहब्बत वाला मुआशरा है कि एक आदमी दूसरे आदमी को जानता भी नहीं है, लेकिन उसको छींक आ गई, उसने कहा अल्हम्दुलिल्लाह, अच्छा ये मुसलमान है। जब ही तो छींकने के बाद इसने अल्हम्दुलिल्लाह कहा है, अब उससे कोई रिश्ता नहीं है, मगर उसने कहा है, वाजिब कर दिया खुदा ने, बोलो कहो यरहमुकल्लाह, दुआ दो उसको। अब जब आप उसको दुआ देंगे तो फिर वो आपसे गुस्सा तो हो ही जाएगा कि ये देखिए इन्होंने दुआ दे दी मुझे, नफरत तो पैदा ही होगी। अरे मोहब्बत पैदा होगी नहीं होगी? फिर जब उसने आपको दुआ दी है तो आपके साथ उसने एहसान किया है, और जब उसने एहसान किया है तो फिर आप भी उसके साथ अपने हैसियत एहसान कीजिए। और अजीब चीज है ये एहसान करने का तरीका जो शरीयत ने बताया है, ये कितना आसान है। अल्लाहु अकबर, यानी ये ऐसा एहसान का तरीका है जिससे कोई आजिज है ही नहीं। गरीब आदमी है, भाई आपने हदिया दिया, हमारे घर पे क्या है, नहीं हमारी औकात हम आपको हदिया दे सके। का दुआओं का हदिया तो ऐसा है, ऐसा है इससे कोई आदमी आजिज है ही नहीं। हर आदमी दुआ दे सकता है, चाहे उसके घर पे फाके हो रहे हो। अरे दे सकता है नहीं दे सकता है? क्या दुआ दे? का उन्होंने तो ये क्या कहा, यरहमुकल्लाह, अल्लाह तुम्हारे हाल पे रहम फरमाए। आप क्या कहेंगे? यहदीकुमुल्लाह, यहदीकुमुल्लाह व युस्लिह मालकुम। दो कलमे उसने एक बात कही थी ना, दुआ दी थी ना, जो तुम्हारे साथ एहसान करे तो तुम क्या करो, थोड़ा सा बढ़ा दो। एक कलमा कहा था, तुम दो कलमे कह दो। क्या कहा था उन्होंने? यरहमुकल्लाह। आप क्या कहेंगे? यहदीकुमुल्लाह, अल्लाह तुम्हें हिदायत अता फरमाए, अल्लाह तुम्हें हिदायत पर कायम रखे। और लोग समझते हैं ये हिदायत अता फरमाई है जो जुमला है, इसको भी लोग गलत माना लेते हैं। कहें अल्लाह हिदायत अता फरमाए, कहें इसका मतलब क्या वो हिदायत पे नहीं है क्या? एक साहब कहने लगे अल्लाह ताला मौलाना साद साहब को हिदायत अता फरमाए, तो वो गुस्सा हो गए। कहने अरे आप उनने आपने उनके लिए हिदायत की दुआ क्यों की, इसका मतलब वो हिदायत पे नहीं है क्या? आप बताइए, अंबिया औलिया अल्लाह के पैगंबर हज़रत खुलफाए राशिदीन सब क्या कहते हैं सूरह फातिहा में, इहदिनस सिरात अल मुस्तकीम, अरे अल्लाह हमें सीधा रास्ता। क्या ये लोग हिदायत पर नहीं है क्या? अरे है या नहीं है? फिर क्यों कह रहा है अल्लाह हिदायत? हिदायत का कोई दर्जा नहीं है, जितना मिले जहां मिले जिस कदर मिले ये कम है। तो हिदायत की दुआ, यहदीकुमुल्लाह, अल्लाह तुम्हें हिदायत अता फरमाए, अल्लाह तुम्हें हिदायत के रास्ते पर कायम रखे, बाकी रखे मरते दम तक। एक बात हुई, एक और बढ़ा दिया जुमला जिसकी बड़ी सख्त जरूरत है, वो युस्लिह बालकुम, और अल्लाह तुम्हारा हाल अच्छा कर दे, अल्लाह तुम्हारा हाल अच्छा कर दे। यानी फाके हो रहे हैं तो ये हाल अच्छा नहीं है, अल्लाह फाके दूर कर दे। बीमार है तो यह हाल अच्छा नहीं है, अल्लाह आपको शिफा दे दे। आप मोहताज मकरूज हैं, अल्लाह आपका हाल अच्छा कर दे, आपके कर्जे की अदायगी के सामान मुहैया हो जाए। आपको रिश्तों की जरूरत है, आप परेशान हैं, अल्लाह आपका हाल अच्छा कर दे, यानी आपकी मुरादें पूरी हो जाए। यह है इस्लाम। फिर अजीब गरीब बात, कहा कि देखिए ये सदका खैरात नहीं बट रही है कि छींक आ गई, जो छींक आ गए ये रमुकल्ला नहीं, छींक आने के बाद जो अल्हम्दुलिल्लाह कहे उसी को दुआ देना है आपको।
और जो ना कहे उसके लिए नहीं है। ये हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये सब अमल करके दिखा दिया। आपके नूरानी महफिल में एक सहाबी को छींक आया, उनका अल्हम्दुलिल्लाह, आपने फरमाया रहमुकल्लाह। अब ये था मामला कौन सा, नया नया तरबियत हो रही है, अभी कोर्स जो है नया नया है, पढ़ने वाले बच्चे हैं तो उनसे गलतियां भी होती हैं, नई नई बातें भी मालूम होती हैं। सहाबा का मामला तो यही था, उनको जो कोर्स अल्लाह ताला की तरफ से आया था, मौलिम भी यानी कोर्स भी निराला और पढ़ाने वाला भी सबसे ज्यादा निराला, तो वो नहीं मौजूद थे वहां। अब उनको मसला मालूम नहीं था पहले, उन्होंने तो ये देखा, इनको छींक आई, अल्हम्दुलिल्लाह कहा इन्होंने, अल्लाह हुजूर ने इनको दुआ दी, और नबी की दुआ अल्लाह अल्लाह मकबूल और महबूब दुआ। जब उन्होंने ये कह दिया तो उसके बाद उनको छींक आई, अब वो तमन्ना में हुजूर मुझे भी दुआ दें, मगर अल्लाह के नबी ने उनको दुआ दी नहीं, तो उनको शिकायत पैदा हुई, हुजूर इनको आप ज्यादा चाहते, इनको आपने दुआ दी, छींक आई थी, और हमें छींक आई, आपने दुआ नहीं दी। आपने फरमा इनको छींक आई, इन्होंने अल्लाह की तारीफ की थी तो मैंने इनको दुआ दी, और तुम्हें छींक आई, तुमने अल्लाह को बुला दिया तो मैंने भी बुला दिया। तो जो अल्हम्दुलिल्लाह कहे तो तुम कहो या रहमकल्लाह, उसने कहा नहीं तो आप पे वाजिब नहीं। जब उसने अल्हम्दुलिल्लाह कह दिया तो फिर कहना आप पर वाजिब है या रहमकल्लाह। शरीयत कितनी खूबसूरत, कितनी आसान। अब एक आदमी है बेचारा बीमार हो गया, नज़ला, शदीद नज़ला उसको, और साहब उसको तीन छींके तो आ नहीं रही, दस आ जाएं, हैं बारह आ जाएं, बीस आ जाएं, तो कोई और काम नहीं करना, यही करते रहो क्या? अल्हम्दुलिल्लाह यरहमकल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह यरहमकल्लाह, यही करते रहना है क्या? कहा नहीं, तीन मरतबा कह दो अल्हम्दुलिल्लाह यरहमकल्लाह, तीन मरतबा से जब ज्यादा आए तो फिर वाजिब नहीं है यरहमकल्लाह कहना। हुजूर अनवर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नूरानी महफिल में यही मंजर सामने आया, छींक आई, अल्हम्दुलिल्लाह यरहमकल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह यरहमकल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह यरहमकल्लाह, चौथी मरतबा आई, आपने फरमा दाऊ फइन्नहु मस्कूम, मियाँ इनको छोड़ो, इनको तो जुकाम हो गया। क्यों जुकाम हो गया? ये शरीयत है, हुस्न तालीम है। जब दुआ दे रहे हैं आप, इसका मतलब क्या? अच्छा तुम्हें बताएंगे फिर, यही मतलब हुआ ना दुआ देने का मतलब। इधर से भी दुआ मिल रही, उधर से भी दुआ मिल रही है। जब दुआएं मिल रही हैं तो क्या होगा, मोहब्बत पैदा होगी नहीं होगी? इस्लामी निजाम सामने आएगा नहीं आएगा? कैसा मुआशरा, इस्लामी मुआशरा है, देखेगा आदमी हैरत में पड़ जाएगा, ये क्या हो रहा है? एक दूसरे को दुआएं दे रहे हैं, और अजीब बात, दुआ देने से फायदा तुम्हारा ही है, तुम्हारे भाई का भी है, तुम्हारा भी है। शरीयत ने बताया मतलब परस्ती में, मतलब परस्ती अल्लाह को पसंद नहीं है, मफाद परस्ती अल्लाह को अच्छी नहीं लगती, अपना फायदा बस देखना, दूसरा बाहर चूल्हे में जाए। ये उम्मत खैरख्वाही के लिए पैदा हुई, कुंतुम खैर उम्मतिन उम्मतिन उखरजत लिन्नास, तुम बेहतरीन उम्मत हो, लोगों को फायदा पहुंचाने के लिए पैदा किए गए हो, अगर तुमसे फायदा नहीं पहुंच रहा है तो तुम बेमसरफ हो, अल्लाह की नजर में तुम्हारा कोई मकाम नहीं। खैरुन्नास मन यनफउन्नास, बेहतरीन आदमी वो है जो लोगों को फायदा पहुंचाए। और फरमाया जब तुम दूसरों को फायदा पहुंचाओगे तो पक्की बात है वो फायदा पलट करके तुम्हारी तरफ आएगा जरूर। जब आप किसी को दुआ देंगे तो क्या होगा, आपका भला होगा, जरूर होगा। का जिसको हमने दुआ दी वो जाहिल, उसको पता ही नहीं था कि जब ये दुआ दें अल्हम्दुलिल्लाह कहें तो यरहमकल्लाह कहना चाहिए, और अगर यरहमकल्लाह कह दें तो ये कहना चाहिए, इसलिए यादिकुमुल्लाह इस्लुबार, उसको पता ही नहीं। तो हमने तो दुआ दी मगर उसने तो दुआ दी नहीं, हमारी दुआ खाली चली गई। हमने सलाम किया मगर उसने पलट करके, गुस्सा है हमसे, नाराज है वो, उसने जवाब ही नहीं दिया। तो हमने तो दुआ दी मगर उसने, हमारी दुआ तो खाली चली गई। कहा किसने कहा खाली चली गई? जब उसने नहीं जवाब दिया तो फरिश्ते ने जवाब दिया। किसने? फरिश्ते ने कहा। फरिश्ते ने क्या कहा? वलक मिसल ज़ालिक,
वलकम इसला दालिक, और अल्लाह भी तुम्हें इसी तरीके से नवाजे और अल्लाह भी तुम्हें इसी तरह नवाजे। अब आप बताइए आपकी दुआ दादा असर करेगी या फरिश्ते की दुआ? किसकी? आपने तो उसको दुआ दी है और आपके लिए किसने दुआ दी? फरिश्ते ने दुआ की है। और फरिश्ता जो दुआ कर रहा है यह भी पक्की बात है, कोई फरिश्ता अपनी मर्जी से दुआ कर नहीं सकता जब तक कि अल्लाह ताला की तरफ से हुक्म ना हो मियां तुम दुआ करो। और जब अल्लाह उसकी ड्यूटी लगाए कि तुम दुआ करो तो इसका मतलब क्या है? अल्लाह को कबूल करना है, जबी तो उसकी ड्यूटी लगाई गई। अरे है फायदा नहीं फायदा? दुआ दी तो दुआ मिली, अगर उसने दुआ नहीं दी, सलाम का जवाब नहीं दिया तो न दिया करे, जब भी नुकसान नहीं, कौन दे रहा है? फरिश्ता। दूसरी बात, हमने जब उसको दुआ दी, हम तो दुआ कर रहे हैं बहुत दिनों से, वो सब कबूल ही नहीं हो रही, हमें तो ऐसा लग रहा है, लेकिन नहीं। फरमाया तो उन जबानों से दुआ करो जिन जबानों से तुमने गुनाह नहीं किया है। अब वो कैसे करे? कहा दूसरे को जब तुम दुआ दोगे तो पलट के वो दुआ तुम्हें देगा, उसकी जबान ऐसी है जिससे उसने गुनाह किया होगा, आपने गुनाह नहीं किया है, लिहाजा उसकी जो दुआ हो रही है वो तुम्हें लगेगी। दुआ देने वाले बनो, बद्दुआ देने वाले न बनो। दुआ लेने वाले बनो, दुआ लेने वाले बनो। और दुआ ली कैसे जाती है? किसी को सताइए फिर देखिए दुआ मिलेगी आपको। दुआ ली कैसे जाती है? किसी का दिल खुश हो जाए तो उसके दिल से दुआ निकलेगी, और वो जो दिल से दुआ निकलेगी वो क्या होगा? सुरैया तक पहुंच जाएगी, सातों आसमान तक, अर्शे बरी तक, फौरन कबूल हो जाएगी। इसलिए दुआ की दरख्वास्त है आपसे, ये तो एक अलग चीज है, करो भाई दरख्वास्त, अच्छी बात है, लेकिन एक बगैर दरख्वास्त के खुद ही से होठ बेताब हो जाएं दुआएं देने के लिए। ये दुआएं वो हैं जिनका बड़ा जबरदस्त असर होता है, और पहले लोग यही किया करते थे, अल्लाह वालों की खिदमत करते थे और अल्लाह वाले क्या करते थे? उनको दुआएं देते थे, और दुआओं के नतीजे में वो कहां से कहां पहुंच गए। हजरत शाह गुलाम अली साहब, ये इमामुल औलिया है, मगर ये थे क्या? एक खादिम थे। किसके खादिम? हजरत मिर्जा साहब के, मिर्जा मजहर जाने जानाने शहीद के खादिम। और उनकी खिदमत कैसे करते थे? अल्लाहु अकबर, इस कदर नाजुक मिजाज वो कि कहाँ गुलाम अली जरा पंखा चलो, और पंखा जला वो हो गया तेज, कहने क्या उड़ा देना चाहते हो? तो धीरे झलने लगे, कहले जान नहीं आता मैं, ऐसे खिदमत की। और खिदमत के नतीजे में अल्लाह ने क्या मकाम दिया? इमामुल क्या बन गए? अंबिया नहीं इमामुल औलिया। इमामुल अंबिया तो अकेले हुजूर अनवर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है, दवान से निकल गया यूं ही बगैर सोचे हुए, ऐसा नहीं है, उनको भी मालूम है। तो अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, तो अल्लाह ताला ने तारीफ, ये नहीं कहा तारीफ करो, उसको मालूम है बंदों की औकात नहीं जो मेरी तारीफ का हक अदा कर सके, इसलिए उसने क्या कहा? तुम ये कह देना अल्हम्दुलिल्लाह, अगर तुमने ये कह दिया तो क्या हुआ? मेरी तारीफ का हक अदा हो जाएगा। ये अल्लाह का करम है कि खुद ही सिखा रहा है कि ये कह देने से, और कहोगे तुम और सवाब भी तुम्हें मिलेगा। और कलमा किसने सिखाया? अल्लाह ताला ने। अल्हम्दुलिल्लाह तारीफ भी हो गई, तारीफ के साथ साथ इसमें दावा भी हो गया, क्या? तमाम तारीफों के मुस्तहिक सिर्फ अल्लाह है, अकेले अल्लाह, कोई और नहीं है। जब तारीफ का मुस्तहिक वही है तो इबादत का मुस्तहिक भी वही है। ये अकीदे तौहीद है, तीन बुनियादी अकीदे हैं मुसलमानों के तीन, लेकिन मुसलमानों को ये अकीदे, बोलो, अक्सरियत ऐसी। इसी को कहा था इमाम अहले सुन्नत रहमतुल्लाह अलैह ने, उम्मुल अकायद तीन हैं, लेकिन अहले सुन्नत व जमात को नहीं पता, मुसलमानों को नहीं मालूम। और राफिजियों और शियों के अकीदे पांच हैं,
क्यों पाँच है? इसलिए कि इख्तिलाफ होना चाहिए ना, इख्तिलाफ होना चाहिए इनके। अगर तीन है तो फिर हमारे पाँच होना चाहिए। ये अगर पाँच वक्त की नमाज पढ़ते हैं तो फिर हम कई वक्त की पढ़ेंगे? तीन वक्त की पढ़ेंगे। ये अगर रोज़ा जल्दी खोलते हैं तो फिर हम देर में खोलेंगे। इनके वहाँ सहरी देर से ख़त्म होती है तो हम जल्दी ख़त्म कर लेंगे। ये तीन तलाकों को तीन तलाक कहते हैं, हम नहीं मानेंगे तीन तलाकों को। जो कहो उसका उल्टा, जो कहे उसका उल्टा। ये टोपी सीधी लगाते हैं तो हम टोपी थोड़ी सी। तो फरमाया और उनके वहां बच्चे बच्चे को वो पांचों याद, वो पांचों अकीदे याद, और हमारी गफलत का ये आलम बड़े बड़ों को नहीं याद, जिनके ऊपर क्या है नजात का मदार है, इनके बगैर नजात नहीं होगी। उनमें सबसे बुनियादी अकीदा है तौहीद। अकीदा है तौहीद क्या है? सबसे बड़ा सबसे अहम अकीदा वाहिदुल्लाह फ़इन्नत तौहीद रासुत ताआत। अल्लाह की तौहीद के कायल हो जाओ, तौहीद सबसे बड़ी इबादत। करने वाली ज़ात अल्लाह की है, जो कुछ किया उसी ने किया, जो करता है वही करता है। अल्लाह का गैर अल्लाह के बगैर कुछ नहीं कर सकता, और अल्लाह अपने बगैर गैर के बगैर सब कुछ कर सकता है, करता है, वो किसी का मोहताज नहीं है। तौहीद क्या? तौहीद अकेले अल्लाह इबादत के लायक है। अल्हम्दुलिल्लाह तमाम तारीफें अल्लाह ही के लिए हैं, उसके अलावा किसी के लिए नहीं है, वही इबादत के लिए अकीदे तौहीद। क्यों तमाम तारीफें अल्लाह ही के लिए हैं? अल्लाह की तारीफ में कोई दूसरा शरीक क्यों नहीं? अकेले अल्लाह इबादत का मुस्तहिक क्यों है? कोई दूसरा इबादत में शरीक क्यों नहीं? भाई बेस बताओ, दलील बताओ। यूं ही बगैर दलील के थोड़ी हर बात चलेगी। अल्लाह ताला का कलाम अल्लाह अल्लाह, तुम दलील मांग रहे हो? अगले जुमले में दलील सुनिए, रब्बिल आलमीन। तमाम तारीफें अल्लाह ही के लिए हैं, इसलिए कि रब्बुल आलमीन वही है, उसके अलावा कोई भी रब्बुल आलमीन नहीं है। जो रब्बुल आलमीन न हो वो तमाम तारीफों का मुस्तहिक नहीं हो सकता है, और उसके अलावा कोई रब्बुल आलमीन हो नहीं सकता है। लिहाजा वही तारीफ का मुस्तहिक है और वही इबादत का मुस्तहिक है। रब किसे कहते हैं? कब पालने वाला? माँ बाप भी तो पालते हैं औलाद को, नहीं पालते हैं? और जो लोगों ने फार्म हाउस खोले हैं मुर्गी के बच्चे, ये क्या करते हैं? क्या करते हैं? ये भी पालते हैं? नहीं पालते हैं? और जो गाय है, भैंस है, और भेड़ है, बकरियां हैं, इनको भी लोग पालते हैं, मगर रब इनमें से कोई नहीं। ये सब पालने वाले हैं, और अल्लाह भी पालने वाला है। क्या फर्क है? दुनिया में कोई भी पाले किसी को, बहुत बड़ा फर्क, कोई भी पाले किसी को, वो इसलिए पालता है उसके पालने में उसका अपना फायदा है। ये जानवरों को जो मोटा कर रहे हैं आप, बकरीद में बेचने के लिए महंगे पैसों में बिके हैं, किसका फायदा है? जानवर का, पालने वाले का फायदा है। ये जो आप इतना पैसा खर्च कर रहे हैं औलाद की तालीम के ऊपर, काहे के लिए? ये बुढ़ापे की लाठी बने, उम्मीदों की मरकज बने, ये हमारे काम आए? कोई किसी को पाले, उसके पालने में पालने वाले का फायदा है। जिसको पाल रहा उसका भी फायदा है। अल्लाह पालने वाला वाहिद ऐसा पालने वाला है जो पालता है सिर्फ बंदे और अपनी मखलूक के फायदे के लिए, अपने फायदे के लिए नहीं। अरे है या नहीं? कोई भी अगर पाले तो उसके जो परवरिश का खजाना है उस खजाने में कमी आती है। माँ बाप ने औलाद पे पैसा लगा दिया, कारोबार पे पैसा लगाया, तालीम पे पैसा लगाया, जितना पैसा था उतना ही रहा, घट गया, घट गया। अल्लाह ऐसा पालने वाला है, वो सभी को पाल रहा है, मगर उसके खजाने में जर्रा बराबर कमी नहीं आई।
वो है पालने वाला रब्बुल आलमीन है वो बेगरज, जो लोग भी पालते हैं ये ज़रूरतें पूरी करते हैं लेकिन मांगने के बाद। अल्लाह ऐसा पालने वाला है जो बगैर मांगे ही ज़रूरतें पूरी करता है। कि अल्लाह ताला से कहा था अल्लाह हमें पैदा करना, जब ही पैदा किया है ना, और ये भी कहा था अल्लाह जब पैदा करना तो आंखें भी हमारी होना चाहिए, ये भी कहा था, फिर आंखें क्यों दे दी उसने, अल्लाह गूंगे ना हो हमें पैदा करना, ये भी कहा था। अरे कहा था, दिल में सुराख नहीं होना चाहिए हमारे, कहा था, ये बगैर मांगे ही तो है। आताकुम मा साल तुमु, उसने तुम्हें वो दिया जो तुम मांगते हो और वो भी दिया जो तुमने मांगा नहीं था, वो ऐसा रहीम है, वो ऐसा रब है। रब्बुल आलमीन, रब उसे कहते हैं हकीकी रब। ये उम्मुस सिफात है, उम्मुस सिफात का मतलब अल्लाह की बहुत सी सिफतें हैं, बहुत से सिफाती नाम 99। क्या? कादिर है यानी कुदरत रखने वाला, आलिम है इल्म रखने वाला, रहीम है रहम करने वाला, रज़ाक है रोजी देने वाला, मुही है जिंदगी देने वाला, मुमीत है मौत देने वाला, मुइज है इज्जत देने वाला, मुजिल है जिल्लत देने वाला। 99 नाम, ये तमाम 99 नाम जैसे तमाम आसमानी किताबें सिमट के आ गईं कुरान में और कुरान सिमट के आ गया सूरह फातिहा में, ऐसे अल्लाह के 99 नाम सब सिमट के आ गए लफ्ज़ रब में। किस में आ गए? रब में। रब उसी को कहेंगे जो खालिक भी हो, मालिक भी हो, आलिम भी हो, कादिर भी हो, रज़ाक भी हो, मुइज भी हो, मुजिल भी हो, हर सिफत जिसमें पाई जाए उसे कहते रब। इसीलिए कुरान पाक में जो दुआएं आई हैं उन दुआओं में अल्लाह के 99 नामों में से किसी नाम से उनको शुरू नहीं किया गया। हर दुआ कहां से शुरू होती है? रब्बना आतिना फिद दुनिया हसना और फिल आखिरती हसना वकीना अज़ाबन्नार, रब से शुरू ही नहीं हुई। रब्बना आतिना मा वअत्तना अला रुसलिक वला तुखज़िना यौमल क़ियामा, रब से शुरू ही। रब्बना ज़लमना अनफुसना व इल्लम तग़फिर लना व तरहमना लनकूनन्न मिनल ख़ासिरीन। रब्बना इन्नना समिअना मुनादियन युनादी लिल ईमान, कुरान में। रब्बना मा खलक़्ता हाज़ा बातिला सुबहानका फ़क़िना अज़ाबन्नार, जितनी दुआएं हैं कुरान में सब लफ्ज़ रब से शुरू हो रही। इसका मतलब ये बहुत अहम है, अल्लाह के नामों में से ये सबसे अहम है। जैसे अल्लाह की किसी को नहीं कहा जा सकता, ऐसे रब भी किसी को नहीं कहा जा सकता। नाजायज और हराम है किसी को रब कहना। रब, रब्बना या रब्बी, रब्बी भी कुरान में, बात तो एक ही है। रब्बी अदखिलनी मुदखला सिद्क़ी व अखरिजनी मुखरजा सिद्क़ी, रब्बी के साथ। रब्बी जालनी मुकीमा सलाती व मिन ज़ुर्रियती, रब्बी अग़फिर वरहम व अंत खैरुर राहिमीन। रब, इमाम जाफर सादिक रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं अगर 5 मरतबा कह ले रब्बना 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 रब्बना, फिर अल्लाह से मांगे, अल्लाह वो चीज़ दे देता है। ये मामूली चीज़ नहीं है, रब है वो। तो रब किसे कहते हैं? सबसे पहली चीज़ रब में क्या आती है? का पालने वाला, पालने वाला। ये उर्दू में तो तर्जमा हो ही नहीं सकता लफ्ज रब का, किसी जबान में नहीं हो सकता। अल्लाह ने कुरान को किसी और जबान में क्यों नाजिल नहीं किया? इसलिए किसी जबान में इतनी गुंजाइश ही नहीं है जो अरबी जबान में गुंजाइश है। किसी जबान में उसका तर्जमा हो ही नहीं सकता। लफ्ज रब का पालने वाला, परवरदिगार, ये काफी नहीं है। रब किसे कहते हैं? सबसे पहला काम रब का क्या है? पैदा करना। क्या काम है? पैदा करना। कौन है अल्लाह के अलावा जिसने पैदा किया, बताइए आप?
अरे है कोई? पैदा करने वाला तो वही है। कौन कहता है ये? खाली मुसलमान नहीं कहते, हिंदू, सिख, ईसाई, मजूसी, बुद्धपरस्त, आतशपरस्त, आग के पुजारी सब यही कहते हैं। और 300 साल खुदाओं की पूजा करते थे, मगर वो भी यही मानते थे रब अल्लाह ही है। क्या कहते थे? वइदा रकिबू फिल फुल्क दाउल्लाह मुखलिसीन लहुद्दीन। जब वो दरिया का सफर करते थे और दरिया हिचकोले में खाने लगती थी कश्ती, तो किसी को नहीं पुकारते थे, किसको? अल्लाह को। कहा ऊपर वाले को बुलाओ, ऊपर वाले को, वही नजात देगा। तो रब पैदा करने वाला। अल्लाह कहता है लइन सअलतहुम मन खलक़स समावाति वल अर्ध, अरे पैगंबर है तो 360 खुदाओं के पुजारी और 33 करोड़ देवताओं के मानने वाले और दावा करने वाले, अगर आप इनसे ये पूछें कि आसमान किसने बनाया है और जमीन किसने बनाई है, अल्लाह फरमाता सब यही कहेंगे, किसने? अल्लाह ने। तो मालूम यह हुआ रब किसे कहते हैं। सबसे पहली चीज, रब के लिए खालिक होना जरूरी है, पैदा करने वाला, और अल्लाह के अलावा कोई पैदा करने वाला है नहीं, अल्लाह के अलावा कोई रब नहीं हो सकता। और जब रब नहीं हो सकता तो कोई तमाम तारीफों का मुस्तहिक भी नहीं हो सकता है, और वो इबादत का मुस्तहिक भी नहीं हो सकता। रब की पहली सिफत पैदा करना। अगर पैदा ना करे तो जितनी नेमतें हैं किसी नेमत से बंदा फायदा उठाई नहीं, पैदा ही नहीं हुए तो फिर क्या है? खत्म किस्सा। जायका और आंखों की लज्जत वाली चीजें और कान की लज्जत वाली चीजें, जितनी चीजें सब वजूद सबसे बड़ी। इसीलिए अल्लाह ने सबसे पहले क्या जिक्र किया? इक़रा बिस्मि रब्बिकल लज़ी खलक, उस रब के नाम से पढ़िए जिसने पैदा किया। रब वो है जो पैदा करे, और कैसा पैदा करने वाला? का कादिर है। कादिर का मतलब कैसा कुदरत रखने वाला है कि अच्छी चीजों से अच्छी चीज बनाना, ये तो सभी करते हैं। अच्छी चीजों से अच्छी चीजें बनाना ये तो बहुत से लोग कर सकते हैं, खराब चीज से सबसे अच्छी चीज बनाना वो है रब, वो है कादिर। सबसे अच्छा उसकी मखलूक में कौन है? बोलो। उसने खुद कह दिया 4 कस्में खाने के बाद, वत्तीनी वज़ैतून वतूर सीनीन वहादल बलदिल अमीन लकद खलकनल इंसान फी अहसनी तकवीम। 4 कस्में खाने के बाद क्या इंसान को सबसे खूबसूरत बनाया? वाकई सबसे खूबसूरत है, लेकिन जो इतना खूबसूरत है, जो सितारों पे कमंदे लगाता है, जो गर्मी को और सर्दी को रिकॉर्ड कर लेता है, जो हवा की रफ्तार को नाप लेता है, जो इतनी तरक्की कर चुका है, पूरी दुनिया उसकी उंगलियों के बीच में आ गई है, उंगलियों के बीच में, इतना बड़ा इंसान ये पैदा किससे हुआ? इसका मटेरियल, इसका मादा भी बहुत आला दर्जे का होगा। कहा फिर बात ही क्या हुई, फिर कमाल ही क्या हुआ? जो सबसे आला है, जो सबसे आला है, जो सबसे आला है, उसके मटेरियल को और मादे को आप देखें, बड़ा घटिया, बड़ा खराब। काहे से पैदा किया? काहे से पैदा किया? मिन नुतफा, नापाक कतरे से पैदा किया, एक घिनौनी चीज से पैदा किया, जिसके निकलने के बाद पूरा जिस्म नापाक, रोया रोया नापाक, तहत कुल इशारतिन जनाबा, हर बाल के नीचे नापाकी। अब उसके निकलने के बाद बगैर वुजू के भी, बगैर कुरान में हाथ लगाए हुए भी कुरान नहीं पढ़ सकते। अगर वो निकल आया, छूना तो कुरान को दरकिनार, जबानी भी नहीं पढ़ सकते, इतना नापाक कतरा, इतना घिनौना। उससे पैदा किया किसको? सबसे अशरफ, सबसे आला, सबसे अफजल, सबसे खूबसूरत मखलूक को पैदा किया, वो है रब। कौन बयान कर सकता है उसकी रुबूवियत को? ये अल्लाह का खुद अपना बयान है सूरह फातिहा में। अगर इसी को देखा जाए तो क्या होगा, कितना वक्त लगेगा सूरह फातिहा में? पूरे कुरान का खुलासा तो रब की सिफत क्या है? सबसे पहली चीज क्या? वो खालिक हो, पैदा करने वाला हो। दूसरी सिफत क्या? पैदा करने वाला कैसा हो? कादिर हो, खराब चीज से अच्छी चीज बनाने वाला। और कैसा पैदा करने वाला? उसके वहां इतने मॉडल हो, इतने नमूने हो, इतना इंसान
बोलो, सोच भी नहीं सकता कैसे पैदा किया उसने, बताओ। इतने इंसान पैदा हो चुके और मर गए और खप गए और आज जमीन पर हैं और कयामत तक पैदा होने वाले हैं, सेम किसी का चेहरा बिल्कुल दूसरे आदमी के चेहरे की तरह दिखा दीजिए आप, आंखें, सगे भाई एक मां के पेट में उन्होंने पैर फैलाए हैं, मगर ये फर्क कितना है चेहरे में। नाक सबके है, आंख सबके है, होठ सबके हैं, दांत सबके हैं, मगर ये फर्क कहां से हुआ? इतने मॉडल कहां से आ गए, इतने नमूने कहां से आ गए? ऐसा कादिर है वो, ऐसा रब है वो, अल्लाह अकबर। खाली चेहरे की बात नहीं है का, अच्छा आप जो है सिग्नेचर तो कर नहीं पाते हैं, तो आप क्या कर दीजिए, क्या लगा दिए? अंगूठा लगा। पहले जमाने में था, लोग अंगूठा लगाते थे। अब ये क्या हुआ, और तरक्की हो गई। अब क्या है, ऑफिसों में बाकायदा इसी अंगूठे से आज क्या हो रहा है, हाजिरी हो रही है, उंगलियों के निशानात ले लिए गए। अब खुरूज लग गया तुम्हारा सऊदी अरब में, अब 10 साल तक तुम नहीं आ सकते हो, धोखा देके आ जाएंगे कि तुम्हारे निशान मौजूद है, ये निशान मौजूद है तुम्हारे। हो सकता कोई आदमी दूसरा आके निशान लगा दे, हो ही नहीं सकता। आप सोचे तो जरा सही, ये जो लकीरें हैं, ये लकीरें भी इतने इंसान गुजरे और इतने मौजूद हैं और इतने पैदा होंगे, एक की लकीरें दूसरे आदमी की लकीरों से नहीं मिलती। अल्लाह अल्लाह, एक शख्स तो इस यही आयत पढ़कर के मुसलमान हुआ, जो फिंगरप्रिंट्स का माहिर था, उसने कुरान की आयत पढ़ी सूरे कयामा, अयहसबुल इंसान वल्लन नजमा इज़ामा, क्या इंसान समझता है हम उसकी हड्डियों को गलने और सड़ने के बाद, बिखरने के बाद फिर से हम जोड़ नहीं पाएंगे? अल्लाह कर, अयहसबुल इंसान वल्लन नजमा इज़ामा, बला क्यों नहीं जमा कर पाएंगे, कादिरीन अला नुसव्विया बनाना, हमें तो इतनी कुदरत है उसकी उंगलियों के जो पोरे हैं जिनमें लकीरें हैं जैसी पहले थी वैसे दोबारा फिर से बना दे, पहली बार नहीं, और हर एक के पोरे की लकीरें अलग अलग हैं, मरने के बाद हम इसको वैसे ही बनाएंगे, वही लकीरें बना देंगे। तो उसने कहा, उसने आगे बढ़ के कहा, उसने कहा पता भी है तुम्हें, ये अल्लाह के अलावा कोई कह ही नहीं सकता, ये दावा कोई कर ही नहीं सकता, रब ही कर सकता है, रब के अलावा किसी के बस की बात नहीं। उसने कहा मालूम नहीं आपको इन लकीरों में है क्या, ये बदाई लकीरें हैं ना छोटी छोटी, इनमें क्या है? कहा जिसके ये लकीरें हैं और जिसके ये निशानात हैं, अगर हम उसको बड़ा कर ले और बड़ा करने के बाद उसकी मदद से हम ये बता सकते हैं जिस आदमी के हाथ की ये लकीरें हैं उस आदमी की हाइट कितनी है, इन्हीं लकीरों से बता सकते हैं, उसकी शक्ल कैसी है, उसका कलर कैसा है, उसकी तबीयत कैसी है, उसका मिजाज कैसा है, इन लकीरों में खुदा ने क्या क्या रख दिया, ये रब के अलावा कोई नहीं कह सकता है। फरमाया अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, तमाम तारीफें अल्लाह के लिए है, क्यों है अल्लाह के लिए, वो रब्बुल आलमीन है, अल्लाह के अलावा कोई रब नहीं हो सकता है। और रब इसकी पहली सिफत क्या है, पैदा करना, और कैसा पैदा करना, अच्छी चीज से अच्छी चीज, हर चीज से जिससे जो चाहा पैदा करा और जैसे चाहे पैदा कर दे, माशा रक्कबक, जिस शक्ल में चाहे तब्दील कर दे, इतनी शक्लें, इतनी शक्लें, इतने कलर, उसके अलावा छोड़िए शक्ल तो छोड़िए, सब लोगों के पास जबान होती है नहीं होती, सोच के बताइए, होती है ना, गला भी होता है, तालू भी होता है, दाढ़े भी होती हैं, और उसके बाद वो उससे बोलते हैं, अरे बोलते हैं, नहीं बोलते सब लोग, सब लोग बोलते हैं, एक ही जगह से आवाज निकल रही, और वही आलात हैं और वही आजा है सबके पास,
मगर ये आवाज में फर्क कहां से आ गया बताइए, ये लहजे कैसे बदल गए, ये बात करने का स्टाइल, ये स्पीकर कैसे बदल गया, किसी का तेज है और किसी का हल्का है और किसी का बड़ा मकरूह है। मकरूह का मतलब कह रहे, ये मकरूह क्या होता है, हराम मकरूह कहां से लिया है, मकरूह का मतलब नागवार, यानी आवाज खराब लग रही है बहुत, इससे अच्छा भाई बंद हो जाए। इन अनकर अस्वात लसौतुल हमीर, तमाम आवाजों में सबसे मकरू आवाज, सबसे भद्दी और नागवार आवाज गधे की है। इतने भाई इतनी बहने मगर उसके बावजूद एक ही जगह से आवाज निकल रही है, मगर आवाज भी अलग अलग, लहजे अलग अलग, अंदाज अलग अलग, ये है क्या चीज। अल्लाह को काहे से समझना चाहते हैं आप, रब को किस चीज से समझना चाहते हैं। अल्लाह फरमाता वफी अनफुसिकुम अफला तुबसिरून, अरे आसमानों से तुम अपने रब को पहचानना चाहते हो तो आसमान से पहचानो, और जमीन से पहचानना चाहते हो तो जमीन से पहचानो, और पहाड़ों से पहचानना चाहो तो पहाड़ों से पहचानो, और मखलूकात से समंदरों से पहचानना चाहते हो समंदरों से पहचानो, और अगर अल्लाह को तुम पहचानना चाहते हो तो अपने अंदर झांक करके भी अल्लाह को पहचान सकते हो। और फी अनफुसिकुम, और अपनी जात में अपने अंदर, अफला तुबसिरून क्यों नहीं झांकते हो, अपने अंदर झांक के क्यों नहीं देखते। अगर तो अपने अंदर झांक करके देखो, जब भी तुम हमें पहचान सकते हो, हमें पहचानने में गलती नहीं हो सकती है, ये निजामे इलाही है। तो फरमाया रब्बुल आलमीन वो है, और रब के लिए सबसे पहली चीज क्या है, वो खालिक हो, और खालिक अल्लाह के अलावा कोई है नहीं। बाकी अल्लाह के अलावा जितने हैं वो सब हैं क्या, क्या है वो मखलूक, बनाए हुए हैं सब, और जब सब बनाए हुए हैं तो कोई है बनाने वाला, सबको बनाने वाला एक ही है, एक। जब एक है तो इबादत के लायक भी एक ही है। तो फरमाया खालिक होना चाहिए एक चीज। अच्छा पैदा कर दिया, फिर पैदा करने के बाद अब मरो खपो, पैदा कर दिया नहीं, उसको बाकी रखने वाला, उसको सलामत रखने वाला, उसकी जरूरतों का इंतजाम करने वाला जो होता है वही रब होता है, और ये अल्लाह के अलावा किसी के बस की बात नहीं है। रब होने के लिए जरूरी है जिसको पैदा किया वो है कौन, कहां रहता है वो। अगर यही नहीं पता कौन कौन है और कहां कहां रहता है तो रोजी उसके पास कैसे पहुंच जाएगी, अरे पहुंच जाएगी। उस कीड़े को देखिए जो मूसा अलैहिस्सलाम से अल्लाह ताला ने कहा इस पत्थर पे लाठी जरा मारिए मूसा, तो लाठी मारी तो टूट के दूसरा पत्थर, इसको भी तोड़िए, उसको तोड़ा तो देखा उसके अंदर एक छोटा सा कीड़ा और उसको में एक पत्ती भी दबी हुई है। आप बताइए जहां इंसान सोच नहीं सकता यहां भी कोई जानदार मखलूक होगी, वहां है, और खाली है नहीं बल्कि जिंदा भी है, और रोजी भी उसके मुंह में दबी हुई है, और खाली रोजी नहीं है वो अल्लाह की मधोसना भी कर रहा है, और क्या कह रहा, सुबहान मन यरानी, पाक है वो खुदा जो मुझे देखता है और कोई उसको देखते ही नहीं। जब देखते ही नहीं है तो रोजी कहां से पहुंचाएगा, खाना कहां से खिलाएगा, ख्याल कैसे करेगा। सुबहाना, पाक है वो खुदा, यानी बाकी जो न देख पाए वो आजिज है, और अल्लाह आजिज नहीं है। आजिज होने से अल्लाह, आजिज होना आयब है, और अल्लाह क्या है, आयब से पाक है। इसीलिए कहा उसने सुबहान, पाक है वो खुदा, कौन, मैं यरानी, जो मुझे देखता है, खाली देखता नहीं है, वया अरिफु मकानी, और मेरे रहने की जगह को भी जानता है, हम कहां रहते हैं पता चला, पहले यहां रहते थे, अब उसके बाद उन्होंने मकान बेच के दूसरी जगह शिफ्ट हो गए, अब वो डाकिया तलाश कर रहा है, अब कैसे पहुंचेगा खत, पता ही नहीं है पहुंचेगा कैसे सामान। या आरिफु मकानी, वो हर मखलूक को जानता है, 600 मखलूक समंदर में और 400 खुश्की में, और हर मखलूक को वो जानता है कौन सी मखलूक कहां पे है, और जानता ही नहीं है उसको संभाले हुए है।
उसको बाकी रखे हुए है, उसको रोजी पहुंचा रहा है। सुबहान मन यरानी, पाक है वो खुदा जो मुझे देखता है। वयारिफु मकानी, और मेरे रहने की जगह को जानता है। और तीसरी बात क्या कही, यज़कुरुनी वला यंसानी, और मुझे याद रखता है, कभी भुलाता नहीं, कभी भुलाता नहीं। माँ भी अपने बच्चे को कभी कभी भूल जाती है और बाप भी भूल जाता है, वो अल्लाह कैसा है, वो किसी को नहीं भुलाता। और कैसा फरमाया, सबसे पहली चीज क्या है, रब खालिक हो, खालिक होने के साथ साथ क्या है, पैदा करने वाले के साथ साथ बाकी रहने वाला, जरूरतों को पूरी करने वाला। जरूरत में क्या है, रोजी आती नहीं, रज़ाक जो है वही रब हो सकता है, और रज़ाक अल्लाह के अलावा कोई नहीं। और रज़ाक के लिए जरूरी है कि वो आलिम बहुत बड़ा हो, सबको जानता हो, और अल्लाह के अलावा तमाम मखलूकात को जानने वाला कोई नहीं है। क्यों, क्यों, किसी और ने बनाया ही नहीं उनको। किसने बनाया, जिसने बनाया वही तो जानेगा। अला यालमु मन खलक, अल्लाह कह रहा है अला यालमु मन खलक। मियां कान खोल के सुनो, क्या भला वो नहीं जानेगा जिसने पैदा किया, भला वो नहीं जानेगा जिसने पैदा किया, उसके अलावा किसी ने नहीं पैदा किया, उसी ने पैदा किया है, वही अपनी हर मखलूक को जानता है और जानने के साथ साथ रोजी पहुंचाता है। तो फरमाया जो बाकी रखने वाला है और संभालने वाला है वो भी रब है। गलती हो जाए तो माफ करने वाला कौन है, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, बोलो, फरिश्ते। माफ करने वाला भी कोई नहीं है, गाफिरी ज़म्बी वकाबिली तौबी शदीदिल इक़ाब ज़िल्तौल, गाफिरी ज़म गुनाहों को छुपाने वाला रब है, कोई नहीं। गाफिरी ज़म्बी वकाबिली तौब, तौबा को कबूल करने वाला कौन है, रब है, उसके अलावा कोई नहीं। शदीदिल इक़ाब, सख्त सजा देने वाला, उससे ज्यादा सख्त सजा देने वाला कोई हो ही नहीं सकता। क्यों, कोई आदमी जितनी भी सख्त सजा दे कितनी देगा, अरे कोई कितनी भी सख्त सजा दे तो कितनी सजा देगा, बोलो कितनी देगा, खाली मार ही तो देगा, और क्या करेगा, इसके बाद क्या करेगा वो, उसके बाद तो जिंदा करके सजा दे नहीं सकता। ये अकेले अल्लाह ही है जो क्या करेगा, मारने के बाद फिर जिंदा, और ऐसी सजा, ऐसी सजा अल्लाह, अल्लाह ऐसी सजा, अल्लाह हम सबकी इबादत, कैसी सजा। कुरान कहता है यातीहिल मौतु मिन कुल्ली मकान वमा हुआ बिमय्यित, ऐसी ऐसी सजा कि हर एक सजा चाहती है कि आदमी मर जाए, और ऐसी हजारों सजा अल्लाह देगा। वयातीहिल मौतु मिन कुल्ली मकान, हर तरफ से मौत आ रही है, लेकिन वमा हुआ बिमय्यित, फिर भी वो मरेगा नहीं। क्यों नहीं मरेगा भाई, इसलिए कि उसको अजाब देना है, सो सजा देना है, अगर मर गया तो सजा कहां होगी, कैसी सजा देगा। फरमाया नारुल्लाहिल मुकदा, अल्लाह की जलाई हुई आग है, क्या मतलब, बंदे भी जलाते हैं अल्लाह भी जलाता है। अल्लाह की जलाई हुई आग में, बंदों की जलाई हुई आग में बड़ा फर्क है। बंदों की जलाई हुई आग को बंदे बुझा सकते हैं, अल्लाह की जलाई हुई आग को कोई नहीं बुझा सकता। क्या फर्क है, अल्लती तत्तलिउ अलल अफ़ईदा, बंदों की आग पहले जिस्म को जलाती है, हड्डियों को जलाती है, और दिल के ऊपर बाद में अटैक करती है, और जब तक दिल पर दुनिया की आग का अटैक न हो वो जला हुआ आदमी बच जाता है। दवाओं से डॉक्टर उसको बचा लेते हैं, लेकिन जब दिल के ऊपर आग का असर पहुंचता है तो फिर ऐसे आदमी कोई दवाओं से बच नहीं सकता। अल्लाह क्या कर रहे, ये दुनिया की आग सबसे बाद में दिल पे पहुंचती है, और हमने जो आग सदा के लिए रखी है उसकी सिफत ये, सबसे पहला उसका अटैक कहां पे होता है, अल्लती तत्तलिउ अलल अफ़ईदा, जो दिलों को झांक लेती, पहला हमला दिल पे होता है। जब पहला हमला दिल पे होगा तो आदमी मर जाएगा,
कला यमूत फीहा वला यहया, न मरेगा न जिंदा रहेगा। ये क्या है भाई, ये क्या शक्ल है भाई? या तो आदमी मर जाए और या फिर जिंदा रहे। अल्लाह करे ना मरेगा ना जिंदा रहेगा, फिर क्या होगा? वो तीसरी चीज क्या होगी है भाई? तीसरी चीज क्या हो सकती बताइए, वो क्या होगा बीच का? या तो जिंदा या मुर्दा, या तो जिंदा या फिर मुर्दा, और कहां जाएगा? तीसरी चीज क्या है? ला यमूतु फीहा वला यहया, न मरने देगा और न जिंदा रखेगा, फिर क्या रहेगा? तीसरी चीज का मतलब क्या है मालूम? मरने नहीं देगा और जैसे जिंदा रहने का हक है वैसे जिंदा भी रहने नहीं देगा। ऐसी जिंदगी होगी जो मौत से बदतर, और मौत भी नहीं आएगी। ऐसी जिंदगी जो मौत से बदतर और मरने भी नहीं देगा। क्यों? अगर मर गए तो फिर सजा कहां मिलेगी इसको, तकलीफ कहां होगी? ला युअज्जिबु अज़ाबहु अहद, वो ऐसा अजाब देगा ऐसा कोई अजाब नहीं दे सकता। वला यूसिकु वसाकहु अहद, और ऐसे जकड़ेगा ऐसे कोई नहीं जकड़ सकता। अल्लाह अकबर। यकादु यतजर्रहु वला यकादु युसीगु, घूट घूट पिएगा, घूट घूट हलक में उतर नहीं रहा, फंस रहा है। और क्या चीज? पीप, पीप खून उतारना चाहेगा, उच्छू लगेगा उसके, उतरेगा भी नहीं, और पिलाएगा भी उसको, और कितना? जान बचाने के लिए। बहुत मिर्च है, बहुत ही मिर्च है और बहुत नमक है, लेकिन मरने के करीब है और कुछ है नहीं, तो आदमी क्या करेगा? अरे बोलो क्या करेगा, बताओ क्या करेगा? अरे आप ही से पूछ रहे हैं, आप इधर उधर देख रहे हैं, आपसे पूछ रहे हैं क्या करेगा? खाने में नमक बहुत है और है कुछ नहीं खाने को, अगर नहीं खाएगा तो मर जाएगा, तो क्या करेगा वो आदमी? क्या करेगा? अब बोल नहीं रहे, क्या करेगा? कितना खाएगा? कितना खाएगा? थोड़ा खाएगा ना, ताकि जिंदा रहे, इतना ही तो खाएगा। कुरान कहता नहीं, फमालून मिन हल बुतून, पेट भर के खाएंगे ये। क्या चीज? पीप खून, कशलहू पस, हलक में फंसने वाला खाना, जरी जकूम, पेट भर के कैसे खाएंगे? जान बचाने के लिए थोड़ा खा ले आदमी, मगर पेट भर के खाएंगे। क्यों? अल्लाह को अजाब देना है, अल्लाह भूख को अजाब बनाकर मुसल्लत कर देगा, लिहाजा भूख किसी तरह थमेगी नहीं, खाते चले जाएंगे उसको। ये है अल्लाह की सजा। तो काबिल तौब वही है, शदीद इकाब वही है, ज़िततौल कुदरत वाला, खिना वाला, दौलत वाला, फजल वाला, इनाम वाला, उसके अलावा कोई नहीं। तो तारीफ के लायक अल्लाह है, वही है तारीफ का मौसम। क्यों मुस्तहिक है? दलील क्या है बोलो? रब्बुल आलमीन है, वो आलमों का रब है, उसके अलावा कोई आलमों का रब नहीं है। जब कोई रब नहीं है तो कोई तारीफ का मुस्तहिक भी नहीं है, और जब कोई मुस्तहिक नहीं है तो कोई इबादत कभी भी उस मुस्तहिक नहीं है। और ऐसा मालिक अगर कोई और की इबादत करेगा तो गुस्सा होगा नहीं होगा? जब कोई शरीक नहीं मेरा, तुमने शरीक बनाया कैसे? हर गया है कि अज़मी रोएद ला शरीका लहू गोएद, जो घास का तिनका जमीन से उगता है तो कैसे उगता है? अकेला होता है ना, ये दो चार उगते हैं साथ में, अकेला।
जो घास का तिनका जमीन से उगता है वो ऐलान करते हुए उगता है, उसका कोई शरीक नहीं, उसका कोई शरीक नहीं, वो अकेला है, वो इबादत का मुस्तहिक है, वही तारीफ का मुस्तहिक है। तो फरमा रब्बिल आलमीन वो रब है, और रब के लिए पहली सिफत क्या बताई, खालिक होना चाहिए। दूसरी सिफत क्या बताई, बाकी रखने वाला। और तीसरी सिफत क्या है, जजा और सजा देने वाला, अच्छों को अच्छे कामों का बदला, बुरों को बुरे कामों की सजा। ये अल्लाह के अलावा रब्बुल आलमीन के अलावा किसी का काम नहीं है। फिर वो रब्बुल आलमीन है, रब्बुल मुस्लिमीन नहीं है, रब्बुल मोमिनीन नहीं है, रब्बुल आलमीन। दुनिया की कोई किसी मजहब की किताब में यह बात नहीं कही गई है, वो आलमों का रब है। सब अपने अपने को देखते, अल्लाह की रुबूवियत देखिए का कोई बचा ही नहीं उससे, वो सब का रब है। अपनों का भी जो तारीफ करते हैं, जो नमाज पढ़ते हैं उनको भी देता है, जो नमाज नहीं पढ़ते उनको भी देता है, जो तस्बीह पढ़ते हैं उनको भी देता है, जो गालियां रखते हैं उनको भी देता है। दुनिया में वो रब्बुल आलमीन है, आलम का रब है। आलमीन, आलम किसे कहते हैं भूल गए भाई, आलम है, आलम किसे कहते हैं, पिछली बार बताया था, ये तो सबक है ना, और सबक आगे कब पढ़ाया जाता है, ये पिछला भूल जाए आदमी, क्या है आलम। ये हर नमाज में पढ़ते हैं, इतने दिन से पढ़ते चले आ रहे हैं, मैं माने अब भी नहीं मालूम, रब्बिल आलमीन रब्बिल आलमीन रब्बिल आलमीन, क्या आलमीन, आलमों का रब है। क्या आलम है, क्या चीज आलमों का रब है, जो बात कह रहे हो समझो भी तो, जब तो असर नहीं है नमाजों में, जब तो दिल नहीं लगता। जब आदमी किसी चीज को समझेगा तो वैसे मांगेगा, और जब नहीं समझेगा तो वैसे मांगेगा। क्या अमरूद मुझे चाहिए, अमरूद आप जानते हैं नहीं, क्या अमरूद चाहिए, क्या बताया आपको, जिस चीज की आपको जरूरत है आप जानते भी तो उसको वैसे ही मांगेंगे। फिर रब्बुल आलमीन वो आलमों का रब है, और आलम किसे कहते हैं है भाई, किसी को नहीं मालूम, हल मिनकुम रजुलुन रशीद, किसी को नहीं सबक याद। आलम कहते हैं अल्लाह के अलावा को, अल्लाह के अलावा सब, अल्लाह के अलावा क्या है, अल्लाह के अलावा दुनिया और आखिरत, जन्नत जहन्नम, इंसान फरिश्ते, शजर हजर, अंबिया औलिया, अल्लाह के अलावा जो कुछ भी है ये सब क्या है, क्या ये आलम। तो आलम का रब कहना चाहिए, आलमीन का रब ये बता रहे हैं, लेकिन कुछ बता रहे हैं, जब अल्लाह के अलावा, जब अल्लाह के अलावा जो कुछ, अल्लाह के अलावा सब आलम है ना, सब कुछ उसी में आ गया, अल्लाह के अलावा जो कुछ भी है वो आलम है, तो फिर आलमीन क्या, आलमों का रब फिर कैसे, जब आलम अल्लाह के अलावा ही को कह दिया गया तो फिर आलमों यानी बहुत सारे आलमों का रब है, इसका क्या मतलब है। का आलम अल्लाह के अलावा को कहते हैं, और आलम बना है काहे से, अलामत से, और अलामत कहते हैं निशानी को। धुआं अगर है तो फिर आग है। तो अल्लाह के अलावा जितनी चीजें हैं, जितनी चीजें हैं आसमान की हों या जमीन की हों, जमीन के अंदर की हों, हर चीज निशानी है, अलामत है। काहे की निशानी, धुआं बता रहा है कि आग है, और हर चीज ये बता रही है कि हमारा कोई बनाने वाला है, हमारा कोई रब है, कोई पैदा करने वाला है, हर चीज बता रही, कोई चीज ऐसी नहीं। क्यों, इसलिए कि सब क्या हैं, बनाए हुए हैं सब, और जब सब बनाए हुए हैं तो कोई चीज खुद ब खुद बनती नहीं है, सब बनाए हुए, तो किसी ने बनाया है, बनी हुई चीज बता रही, किसी ने बनाया है, जब बनाया है तो फिर कौन है वो, कौन है वो, वही अल्लाह है, वही रब्बुल आलमीन है, वो आलमों का रब है, पैदा भी करने वाला है,
रोजी भी देने वाला है, ज़रूरतें भी पूरी करने वाला है, फिर भी उसके ख़जाने में कोई कमी नहीं आती, हर सिफत उसकी है, इसलिए तमाम तारीफ़ों का मुस्तहिक अल्लाह है। क्यों है अल्लाह तमाम तारीफ़ों का मुस्तहिक? क्या दलील है उसकी? रब्बुल आलमीन। बस इतनी सी बात, रब्बुल आलमीन का नहीं, रहमान और रहीम भी है वो, मालिक यौमिद्दीन भी है वो। रहमान और रहीम का क्या मतलब, मालिक यौमिद्दीन का क्या मतलब, अभी हम पढ़ेंगे ईशा की नमाज में, पढ़ेंगे भी और सुनेंगे भी, और अब तक पढ़ते आए, मतलब समझ के फिर पढ़ो, देखिए क्या होता है। अल्लाह ताला हम सबको सही समझ अता फरमाए और अपने कलाम को समझने का ज़ौक और शौक और जज्बा और वलवला पैदा फरमाए, और अगर नहीं पैदा हुआ मर जाएंगे, अल्लाह पूछेगा, समझ लीजिए। कोई किताब ना पढ़ी हो अल्लाह नहीं पूछेगा, कुरान नहीं समझा तो अल्लाह पूछेगा। ये बैटरी थी फिर गढ़े, ये तुम्हारे पास टार्च थी तो गढ़े में गिरे क्यों तुम? ये किताबें हिदायत दस्तूर जिंदगी, जिंदगी गुजारने का तरीका, हमने आपको किताब दी थी, आपने इस किताब को समझा क्यों नहीं? हम कुछ नहीं जानते, आपने ये काम क्यों किया और क्यों किया और क्यों किया, किताब के होते हुए आपने इसके खिलाफ किया कैसे? मैं जब किताब में क्या लिखा है ये जाना नहीं, कितने मर गए कब्रों में दबा दिए गए और कितने जिंदा हैं अभी भी। अल्लाह की किताब किताब है। मौलाना अली मियां साहब रहमतुल्लाह ने फरमाया, कुरान को अपनी ज़ाती किताब समझो। कैसी किताब? ये मौलाना लोगों के लिए, आलिमों के लिए नहीं, हर आदमी की ज़ाती किताब है। हर आदमी देखे इसमें हमारी बीमारियां क्या बताई गई हैं, हमारी कमजोरियां इसमें क्या बताई गई। हर आदमी अपने अंदर गरेबान में झांक के देखे, पहले कुरान को पढ़े फिर देखे, ये सबका इलाज है और सब बीमार हैं और सबको ज़रूरत है, और अल्लाह को पता है हमारे बंदों को किस चीज़ की ज़रूरत है, अल्लाह ही जानता है। जैसे उसने रोज़ी का इंतज़ाम किया है, ऐसे मरने के बाद वाली जो ज़िंदगी है उसमें बंदों को किस चीज़ की ज़रूरत है, कब मरने के बाद कब्र में किस चीज़ की ज़रूरत है, ये दुनिया में कोई नहीं बताता। इसकी ज़रूरत है, इसको सबका पढ़ना है, ये सब अल्लाह ने अपनी किताब में बयान फरमाया है, और गफलत पर हमारी ज़िंदगी गुजर रही है। जब नेमत अल्लाह ने बड़ी दी है समझ लो, तो जितनी नाशुक्री आदमी करेगा उसकी सज़ा भी बड़ी भयानक होगी। कुरान की सबसे बड़ी सज़ा क्या होती है? अल्लाह ने खुद कुरान में कह दिया, मन अअरदा ज़िक्री फ़इन्न लहू मईशतन ज़ंका, जो हमारे जिक्र कुरान से एराज करेगा उसकी ज़िंदगी को बदमज़ा बनाएंगे, अल्लाह ने कहा है, सज़ा देंगे हम उसे, ज़िंदगी में चैन और सुकून उसे नहीं मिलेगा, सब कुछ होने के बाद ये छीन लेगा अल्लाह। क्यों? ये दुनिया में सदा और आखिरत में क्या होगा? अंधा उठाएगा खुदा, और कुरान शिकायत करेगा और सिफारिश भी करेगा, जिसकी शिकायत करेगा जहन्नम में जाना यकीनी, और जिसकी सिफारिश करेगा जन्नत में जाना यकीनी। कुरान को सिफारिशी बनाओ, कुरान को शिकायत करने वाला मत बनाओ। अल्लाह जितनी तौफीक दे तिलावत भी करे, और तिलावत के साथ साथ कुरान के मानी और कम से कम उन सूरतों के तो माना समझे जो नमाज में पढ़ते हैं। सूरह फातिहा जिसके बगैर नमाज ही नहीं होती, उसका भी मतलब नहीं समझना चाहते। इसमें अल्लाह ने सब कुछ बता दिया, और इसीलिए हर नमाज में पढ़ने का हुक्म दिया है। अल्लाह हमारी गफलतों को माफ़ फरमाए, और अल्लाह इसके मानी और मतालिब को समझ कर इसके तकादों पर अमल करने की हिम्मत और हौसला अता फरमाए, गुजारिशात को कबूल फरमाए।